what went wrong after having the game in your hand for 15 overs? What exactly, and how disappointed and not making it to the semi? Well, I think first of all we didn't play very well. I think the last 4 overs we gave 70-71 runs in the last 4 overs, and I think that way West Indies played good cricket and they taken the game away from us. And then I think when our batting started, we didn't get the best momentum. We were playing some of the shots which were not there, so not the best of the display by Pakistan, you know, plays. So this is disappointing. It happens. It happens in cricket, we all know. But you know, a team who was sailing so nicely till the 14th over, how it slipped away last 6 overs? Well, that's what I'm saying. I mean, in the last 4 overs, I think our bowlers did the basics right. I think the plan were against them, but unfortunately, you know, once the pressure were on them, our best bowlers, Syed Ajmal and Umar Gul, they didn't, you know, did the basics right and cost too many runs at the end. And I think we were thinking that 120, 130 could be a total, but I think Semi and Bravo, they played very well. And in the last 4 overs, I think 70 runs when you gave away, then it's really difficult to get into the game. Hafiz, do you think, like, the way you have batted, your game is suited for number 3 at T20, the way you have batted? Like, also, maybe you were also responsible in the team not getting the momentum. Well, from the last 1.5 years, I've been doing this for the team, playing at number 3 because the management want me to bat at number 3. So I've been doing very well in this. But unfortunately, in this tournament, I couldn't really get the runs I really wanted to. But I think as a team, we were playing very well. Our openers were giving a good start. But unfortunately, in this especially game, we didn't get the momentum in our favor. We played some of the shots which were not there. So it's not that, you know, it happens in cricket sometime. You try your level best, but things didn't work for you. So this is one of the tournament. I personally, you know, bit disappointed with my own form. I couldn't score runs for my team, so have to accept it. So have to move forward from here. Hi, Hafiz. You had mentioned to Harsha Bogla earlier that you know, there was a panic when you guys started batting. How much of that was caused by the fact that 82 runs were given in the last 5 overs, and what was the actual plan when you went into bat? Well, I think I didn't say that we get panic. I said the shots were a little bit in a panic way. As a team, I think we were very sure about the plan. The plan was very much simple: to play a good technical cricket in the first 6 over, score 40 to 50 runs, and then, you know, whoever will get settled will take the game away. But I think we couldn't go according to the plan. We played some of the short which were not there. That's what I'm saying. I mean, our batsmen didn't play the best of the cricket, and losing too many wickets in the first 6 overs really cost the game, and we couldn't get the momentum. Hafiz bhai, firstly, I mean, are there now question marks over Umar Gul's death bowling skills? Because even in the Asia Cup, he went for too many runs when Umar Gul. Even in the Asia Cup, he went for too many runs when he was bowling in the death. And could you have bowled more in the end? Yeah, the plan was there, but I think Umar Gul, you know, in this tournament in T20, he's always our main bowler. He's been doing great every time he played this format. Whatever happened in the Asia Cup happened, but he was coming into this tournament with a good attitude, and he's shown that in some of the matches. But unfortunately today, again, one of the off day from him, and we really want him to do well, but unfortunately he couldn't do it for the team. I really wanted to bowl, but because there were two right-handers, and we were having Syed Ajmal and Zulfiqar Babar in our side, and they've been bowling very well, and the plan was very much simple that Umar Gul will do the job for the Pakistan, but unfortunately he couldn't do that. Hafiz bhai, did West Indies bowl exceptionally well, or was that a psychological, you were thinking about the onslaught? What was it? How was West Indies bowling? I think they bowled very well. And then I mentioned earlier, our batsmen didn't play best of the shots. I think it could have been a better selection of shot, but some of the shots cost, you know, their wickets. And the first 6 over, when you lose 4 or 5 wickets in first 6 over, it's really difficult to chase a total like that. But I think, as I mentioned earlier, I mean, the batsmen have to take the responsibility. But, you know, we're sorry for this to the whole fans of Pakistan that we couldn't do that. Any more questions in English? All right. Hafiz, if we don't talk about individual, but two players are such as those who have been part of the team with big claims, that their previous experience will come to the team's work. But unfortunately, the two players, when we talk about batting, Kamran Akmal and Shoaib Malik,
क्या कहेंगे इन दोनों के बारे में कि एक अरसे से मतलब वो टीम के साथ कैरी चले आ रहे हैं लेकिन कोई परफॉर्मेंस इस तरह की वो कोई ऐसी सॉलिड परफॉर्मेंस उनकी तरफ से देखने में नहीं आती, एज ए कैप्टन आप क्या कहते हैं? देखें उनको भी दुख होगा, ऐसा नहीं है कि एज ए प्लेयर उनको भी सिलेक्टर्स ने ट्रस्ट करके उनको इस बड़े टूर्नामेंट के अंदर उनको सिलेक्ट किया लेकिन वो एक्सपेक्टेशंस को पूरा नहीं कर सके, दुख उनको भी होगा। लेकिन यह है कि वो अच्छे प्लेयर हैं, उन्होंने हमेशा पाकिस्तान के लिए अच्छी क्रिकेट खेली है लेकिन इस टूर्नामेंट में आप ठीक कह रहे हैं कि उनकी तरफ से भी इतनी अच्छी परफॉर्मेंसेज नहीं आए। लेकिन कामरान की तरफ से यह है कि उसकी कीपिंग एक पॉजिटिव साइन है, उसने कीपिंग अच्छी की है जो कि हमेशा से उसके लिए क्वेश्चन मार्क रहा है। अनफॉर्चुनेटली उसकी एज एन ओपनर इतनी अच्छी जो है फॉर्म या इतनी अच्छी वो परफॉर्मेंसेज नहीं दे सका। और शुएब मलिक के हवाले से आई थिंक जितनी उन्होंने क्रिकेट खेली है वो सीनियर प्लेयर हैं लेकिन इस टूर्नामेंट के अंदर जैसे आपने खुद बताया कि वो दोनों इतना अच्छा नहीं खेले तो मेरा ख्याल है कि मुझसे ज़्यादा दुख उनको भी होगा। हफीज़, परसों जब यहाँ पर अहमद शहजाद आए और उन्होंने कहा कि मेरे क्रिटिक्स जो थे उनको मैं डेडिकेट करता हूँ ये इनिंग्स, तो उस वक्त मैंने देखा कि आप भी उस बात पे मुस्कुरा रहे थे और जाकिर खान भी मुस्कुरा रहे थे। तो अगर कोई बैट्समैन जीरो पर आउट हो जाए तो क्रिटिक्स क्या उसको कहें, क्या लिखें उसके लिए, क्या बोलें? आई थिंक देखें इंडिविजुअल जो है उसको उसी ने बात किया तो इसका ज़्यादा बेहतर जवाब वही दे सकता है। लेकिन बात यही है कि जो क्रिटिक्स होते हैं वो हमेशा आपकी बेहतरी के लिए बात करते हैं, मैं हमेशा इस चीज़ को मानता हूँ और हमेशा आपको उसको पॉजिटिव लेना चाहिए। और अहमद शहजाद की इस टूर्नामेंट के अंदर अच्छी परफॉर्मेंसेज भी रही हैं और ये गेम ऑफ क्रिकेट है जिसके अंदर आपको ये एक बॉल का खेल है, आप एक बॉल पे आउट भी होते हैं और उसी के ऊपर आप जो अच्छा भी खेलते हैं। लेकिन आई थिंक इंडिविजुअल उसने अगर उसकी जो भी उसने बात की है उसके पीछे ज़रूर उसकी कोई ना कोई मंतक हो गए उनको बात होगी, पॉजिटिव बात ही होगी लेकिन उसने नेगेटिव नहीं बात की। और हम सबको सपोर्ट करना चाहिए, एक अच्छा टैलेंट है पाकिस्तान का और जीरो पे आउट होना या सौ करना ये क्रिकेट के अंदर होता रहता है। हफीज, आज पाकिस्तान टीम बहुत बुरा खेली तवक्कात के बरखिलाफ, तो आप कभी खुददारी का मुजाहरा करेंगे कि आज कुछ रिजाइन का ऐलान करें, रिजाइन करें और टीम कभी तो हो कोई बंदा रिजाइन करे? रिजाइन जी, टीम की शिकस्त पर पाकिस्तान टीम सेमीफाइनल में भी ना पहुंच सकी, पहली बार हुआ चार वर्ल्ड कप में पहली बार पाकिस्तान नहीं पहुंच पाई और आपने खुद कहा आपकी परफॉर्मेंस बहुत बुरी रही, आप फॉर्म में नहीं खेले, तो कब खुददारी आएगी पाकिस्तानी खिलाड़ियों में? देखें हार के बाद ऐसी चीज़ों की तरफ जो है वो अक्सर निशानदेही की जाती है लेकिन आई थिंक आपको ये हमेशा जहन में रखना चाहिए कि किसी एक इंडिविजुअल की वजह से कभी भी टीम ना जीतती है और ना कभी उसी की वजह से हारती है। अच्छा डिस्प्ले था टीम का इस मैच के अंदर, हम लोग अच्छा नहीं खेले, हम सब पे जिम्मेदारी है, ये ऐसा नहीं किसी एक बंदे की जिम्मेदारी है, तमाम मैनेजमेंट तमाम प्लेयर्स इस चीज़ के रिस्पॉन्सिबल। और मैंने पहले अपनी उसमें बात की है कि पाकिस्तान की पूरी आवाम के लिए मैं खुद सॉरी करता हूँ एज ए कैप्टन और पूरी टीम की तरफ से मैं सॉरी करता हूँ कि उनकी उम्मीदों के मुताबिक हम लोग अच्छा नहीं खेल सके। लेकिन क्रिकेट के अंदर सब चीज़ें आएंगी, अच्छी और बुरी क्रिकेट आप ही नहीं खेलनी है लेकिन यह है कि आपको अच्छी बेहतर चीज़ों को सामने लेके जाना और उसी के साथ हमने मेंटेन करना अपने आप को अच्छे जाना। हफीज़, इस टूर्नामेंट के स्टार्ट से पहले आपने कुछ जो फास्ट बॉलिंग है उस पर भी कुछ आपने सवाल उठाए थे और साथ में जो टीम मैनेजमेंट थी वो कुछ ना तजर्बा कार थी और इसी वजह से आपने कहा था कि शायद मसाइल भी पैदा होंगे, आपको क्या लगता है कि वेस्ट इंडीज़ की टीम का मैनेजमेंट का बहुत अच्छा वर्क था, उसने सईद अजमल को भी अच्छा कैप्चर कर लिया, हमारी टीम मैनेजमेंट की ना तजर्बा कार ही आड़े आ गई? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए मैनेजमेंट अपनी पूरी जो है उन्होंने प्लेयर्स के साथ पूरा काम किया, तमाम तर प्लान जो प्लेयर्स तक वो पहुँचा सकते थे, जो प्रैक्टिस वो उनको दे सकते थे उन्होंने दिया, लेकिन एंड ऑफ द डे प्लेयर्स ने डिलीवर करना, प्लान्स एग्जीक्यूशन जो है वो प्लेयर ने करनी है इस टूर्नामेंट के अंदर, स्पेशली इस मैच के अंदर। अगर एग्जीक्यूशन अच्छी नहीं हुई तो उसकी जिम्मेदारी प्लेयर्स के ऊपर है, मैनेजमेंट के ऊपर नहीं, उन्होंने तो अपना पूरा काम किया। लेकिन ये ज़रूर है कि वो उम्मीदें जो हमें इन तमाम हम एज ए टीम हमारी आपस में या एक दूसरे की एज ए टीम हमें जो अच्छा करना चाहिए था वो हम लोग अच्छा नहीं कर सके, उसको हम सबको कबूल करना पड़ेगा, ऐसा नहीं किसी एक प्लेयर के ऊपर हम डालें, सारी टीम अच्छा नहीं खेली। हफीज़, हमारी चार विकटें जल्दी गिर गई तो वेस्ट इंडीज़ की भी चार विकटें जल्दी गिरी लेकिन आखिरी पांच ओवर में उन्होंने कमबैक किया, 82 रन्स बनाए लेकिन हमने ये देखा कि हमारी टीम कहीं ठहर नहीं सकी, वो कमबैक भी नहीं कर सकी, तो कोशिश नहीं की या वेस्ट इंडीज़ ने संभलने नहीं दिया? नहीं देखिए, मैं वही आपको बता रहा हूँ कि मोमेंटम किसी भी जगह पाकिस्तान की फेवर में नहीं आया। जब हम बैटिंग के लिए गए तो हमने पहले छः ओवरों में चार विकेट्स लूज़ किए और मोमेंटम ही नहीं मिला, किसी किस्म की कोई ऐसी इनिंग्स सामने नहीं आ रही थी या कोई ऐसी, उनकी बॉलिंग भी अच्छी थी इसमें कोई शक नहीं, उन्होंने बॉलिंग अच्छी की, बद्री ने बहुत अच्छी बॉलिंग की है, उसके बाद नारायण ने अच्छी बॉलिंग की है। तो जब आपके मोमेंटम नहीं मिलता तो इस किस्म की क्रिकेट आपको देखने को मिलती है कि अच्छी टीमें भी जो हैं वो क्लैप्स करती हैं। तो आई थिंक ओवरऑल उनकी टीम को हमें क्रेडिट देना चाहिए कि वो अच्छी टीम थी, आज उन्होंने अच्छा खेला तो उन्होंने ये मैच जीता। हफीज़, आपने कहा कि अब मूव फॉरवर्ड होना चाहिए, क्या एज ए कैप्टन क्या चाहते हैं, चेंज होनी चाहिए टीम में? अब देखें
अच्छी और बुरी चीज़ें आपको आपको इकट्ठी करनी पड़ेंगी और मुस्तकबिल के लिए बेहतर सोचना पड़ेगा। और आई थिंक सिलेक्टर्स इस चीज़ को सोचेंगे, देखेंगे कि कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जिनके उनको जो समझते हैं कि जिनको रिप्लेस किया जा सकता है, ये उनका काम है। जो टीम है वो सिलेक्शन कमेटी जो है हमेशा सेलेक्ट करती है, लेकिन ये है कि जिम्मेदारी किसी एक बंदे की नहीं है। प्लेयर्स अच्छा नहीं खेले तो प्लेयर्स को इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी। थैंक यू, थैंक यू।